Hello friends, welcome to Agriculture Guide YouTube channel. If you are preparing for 20 plus agriculture exams like NABARD, AFO, IFCO, then you need to subscribe Agriculture Guide YouTube channel. Today we are going to discuss about the insect that have caused havoc in the country. So, what are locusts? In general, Hindi mein tiddi ke naam se jane jate hain. Classification mein dekha jaye, its order is Orthoptera, suborder Califera, and most important family is Acridiidae. In Acridiidae family, short-horned grasshopper and locust are included. And if we talk about the major features of locust, it has short antennae, short and horny ovipositor, and are serious threat to tropical agriculture. They form swarm when they got favorable condition. मतलब favorable condition मिलते ही झुंड बना लेते हैं. ये polymorphic हैं, different form में पाए जाते हैं. Mainly दो phases में मिलते हैं, solitary phase and gregarious phase. Solitary phase में individually पाए जाते हैं और separately travel करते हैं. पर जैसे ही favorable condition आती है, ये झुंड बना लेते हैं और group में move करते हैं. And this gregarious form is more destructive. If we talk about the breeding ground for locust, and that is Rajasthan. ये large number में multiply करते हैं, swarms का formation करते हैं और millions की संख्या में एक country से दूसरी country, एक state से दूसरे state migrate करते हैं, move करते हैं. Swarms अपने रास्ते में आने वाले सभी तरह के green vegetation totally destroy कर देते हैं, खा लेते हैं, वो भी काफ़ी कम समय के अंदर. Locust are short-horned grasshopper, highly migratory habit, polymorphic और वोरेशियस फीडिंग बिहेवियर रखते हैं. इसका मतलब बहुत ज़्यादा खाते हैं. लोकस्ट एक बार में अपने वेट जितना भी खा सकता है. लोकस्ट नेचुरल और कल्टीवेटेड दोनों तरह की वेजिटेशन को नुकसान पहुंचाता है. इन सीवियर कंडीशन लोकस्ट कैन लीड टू नेचुरल इमरजेंसी. लोकस्ट की लाइफ साइकिल में मेनली तीन स्टेजेस हैं, एग, हॉपर एंड एडल्ट. एग आर लेड इन मोस्ट सैंडी सॉइल एट 10 सेंटीमीटर डेप्थ. After hatching from egg, there are 5 instar stages, and the 5th instar stage molds into the adult stage. There we can see that the whole life cycle of locust. From egg, there are 5 instar stages, then the fledging stage come, means sexually immature adult stage. Then the mature adult stage come from fledging. Then again egg, and this life cycle goes on. There are 4 important locusts: desert locust, migratory locust, Bombay locust, and tree locust. Out of these, desert locust is the most destructive and important pest. Here are all the important locusts with their common name and scientific name. For us, desert locust is more important, and its scientific name is Schistocerca gregaria. There is a whole organization in the country for warning of locust attack, known as Locust Warning Organization. Its central headquarter is in Faridabad और इसका field headquarter जोधपुर में है. इसके पास 10 circle offices हैं, namely बरमार में, जैसलमेर, बीकानेर, पालनपुर, नागपुर, जालौर, भुज, फलौडी, सूरतगढ़ एंड चुरू में. Locust Warning Organization Directorate of Plant Protection and Quarantine and Storage के अंदर आता है. British government ने लोकस्ट वार्निंग ऑर्गेनाइजेशन का एस्टेब्लिशन ईयर 1939 में किया था, जिसका हेडक्वार्टर कराची पाकिस्तान में था, बिकॉज ऑफ द डेजर्ट लोकस्ट प्लेग जो 1926 से 1931 के बीच में आया था. सो नाउ वी नीड टू डिस्कस अबाउट हाउ द लोकस्ट अराइव, द सीरियसनेस ऑफ द प्रॉब्लम एंड वेज टू सॉल्व इट. नॉर्मली डेजर्ट लोकस्ट सेमी एरिड और डेजर्ट रीजन में रहते हैं और ब्रीड करते हैं. एग लेइंग के लिए लोकस्ट को बेयर ग्राउंड चाहिए बिना किसी वेजिटेशन का, लेकिन हॉपर डेवलपमेंट के लिए ग्रीन वेजिटेशन चाहिए. इंडिविजुअली लोकस्ट आर नॉट वेरी डेंजरस, लेकिन जैसे ही लार्ज पॉपुलेशन में ग्रो करते हैं, इनका बिहेवियर में चेंजेस आने शुरू होते हैं. देन दे स्टार्ट फॉर्मिंग स्वाम्स. अगर हम बात करें एक सिंगल स्वाम की, तो एक स्वाम के अंदर 40 से 80 मिलियन एडल्ट एक स्क्वायर किलोमीटर एरिया में पाए जाते हैं, और ये स्वाम 150 किलोमीटर एक दिन में ट्रेवल कर सकते हैं. लार्ज स्केल ब्रीडिंग ये फेवरेबल कंडीशन आने पर ही करते हैं, जो कि डेजर्ट और सेमी एरिड एरिया में मिलती है, जैसे कि राजस्थान.
अच्छी वर्षा होने पर ये अपनी जनसंख्या और तेजी से बढ़ाते हैं। दिस इज वॉट हैपन्ड इन हॉर्न ऑफ अफ्रीका। इस वर्ष हॉर्न ऑफ अफ्रीका रीजन में लोकस्ट ने काफी तबाही मचाई है, जो कि उनका एक नेचुरल ब्रीडिंग ग्राउंड है। अगर बात करें अदर ब्रीडिंग ग्राउंड की एशियन रीजन में, तो यमन, ओमान, ईरान, पाकिस्तान इनमें प्रमुख कंट्री हैं। इस इन एरियाज को मार्च अप्रैल में काफी अच्छा वर्षा हुई है, जिसके कारण यहाँ पर लार्ज स्केल ब्रीडिंग ऑफ लोकस्ट और हॉपर डेवलपमेंट हुआ। लोकस्ट राजस्थान में पहली बार अप्रैल के शुरू में दिखाई दिए, जो कि यूजली जुलाई से अक्टूबर के बीच आते हैं। दिस रेड एरिया इज नोन एज हॉर्न ऑफ अफ्रीका। यहाँ से ये यमन, यमन से ओमान, ओमान से ईरान, ईरान से पाकिस्तान ट्रेवल करते हुए इंडिया के राजस्थान के अंदर, ट्रेवल करते हुए इंडिया के राजस्थान और यूपी के अंदर उन्होंने एंट्री की है। हेयर वी कैन सी द पार्ट्स ऑफ राजस्थान बीइंग इफेक्टेड बाय द लोकस्ट एंड नाउ दे आर ट्रेवलिंग टुवर्ड्स द नॉर्थ ईस्ट, नॉर्थन पार्ट्स ऑफ द कंट्री लाइक मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश एंड देन बिहार। एलडब्ल्यूओ के साइंटिस्ट को आइडिया हो गया था कि लोकस्ट अटैक होने वाला है, बट लॉकडाउन के कारण ज्यादा एक्शन नहीं लिया गया और स्वार्म्स एक्टिव रहे यमन, ओमान, पाकिस्तान रीजन में। अभी जो लोकस्ट स्वार्म इंडिया में है वो दो कारण से हैं, पहला खाने की तलाश में और दूसरा बिकॉज द लोकस्ट ट्रेवल टुवार्ड्स द लो प्रेशर एरिया डेट इज क्रिएटेड बाय द साइक्लोन एम्फान इन द बे ऑफ बंगाल एंड अदर। वो हमेशा लो प्रेशर और विंड की डायरेक्शन में ट्रेवल करते हैं, बिकॉज वो पैसिव फ्लायर्स है, मतलब वो अपनी एनर्जी यूज नहीं करते और जिस तरफ विंड फ्लो कर रही होती है उसी तरफ वो फ्लो करते हैं। सो व्हाट डैमेज हैव दे कॉज्ड सो फार? अभी तक ज्यादा डैमेज नहीं हुआ है बिकॉज द रबी क्रॉप हैज ऑलरेडी बीन हार्वेस्टेड, बट द फार्मर्स आर येट टू रियली स्टार्ट द खरीफ सोइंग। अगर हम एफओ की रिपोर्ट की बात करें तो अकॉर्डिंग टू एफओ ये स्वाम, जो ये स्वाम कॉलोनीज हैं, विल रिटर्न टू राजस्थान बिकॉज इट इज देयर ब्रीडिंग ग्राउंड, इफ नॉट कंट्रोल्ड देन अटैक द खरीफ क्रॉप। एक सिंगल फीमेल लोकस्ट अपनी लाइफ साइकिल जो कि 90 डेज की होती है उसके अंदर 60 से 80 एग 3 बार ले करती है। अगर हम बात करें ये ब्रीडिंग अगर चलती रही खरीफ क्रॉप के साथ, तो हमारे यहाँ भी सेम सिचुएशन होगी जो मेज, सोर्गम, वीट फार्मर्स ऑफ केन्या, इथोपिया और सोमेले ने एक्सपीरियंस की थी मार्च और अप्रैल में। लोकस कंट्रोल की अगर बात करें तो स्प्रे ऑफ ऑर्गेनिक फॉस्फेट इज रिकमेंडेड। आईएसआर लखनऊ ने एडवाइस किया है कि फार्मर्स को डेल्टा मैथ्रीन, फिप्रोनिल, क्लोरोपाइफॉस और मेलाथियोन यूज करना चाहिए कंट्रोल ऑफ स्वार्म्स के लिए। हाउएवर सेंट्रल ने मई 14 को क्लोरोपाइरिफॉस और डेल्टा मैथ्रीन को भी बैन किया था, मेलाथियन भी इसी लिस्ट में शामिल था, लेकिन हमने लोकस कंट्रोल के लिए गवर्नमेंट ने मेलाथियन का यूज अलाउ कर दिया है। दीज आर बीइंग यूज्ड इन स्मॉल कंसेंट्रेटेड डोजेस बाय व्हीकल माउंटेड एंड एयर स्पेयर्स अलॉन्ग विद नैपसैक एंड हैंडहेल्ड स्पेयर्स। स्पेशल माउंटेड गन्स यूज करी जा रही हैं टू स्प्रे केमिकल्स इन द रेस्टिंग प्लेसेस। इंडिया के पास ऐसी 50 गन्स हैं और 60 और मोर मंगाई गई हैं लंदन से, यूके से, बाय फर्स्ट वीक ऑफ जून। इस ईयर हम ड्रोन्स भी यूज कर रहे हैं। अगर हम बात करें रूरल एरियाज की, तो फार्मर्स बर्तन बजा के, बीट करके यूटेंसिल्स को, स्टील को और काफी जगह पर लाउड म्यूजिक रात को बजाकर या वुड फायर बजाकर भी हम लोकस्ट को भगाने की कोशिश कर रहे हैं और काफी जगह ये सक्सेसफुल भी हो रहा है। इफ यू लाइक माई वीडियो देन प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब एग्रीकल्चर गाइड यूट्यूब चैनल। थैंक यू।